जंगल के किनारे एक अनोखा बंदर रहता था जिसका चेहरा बिल्कुल इंसान जैसा था। वह काली टोपी और गोल चश्मा पहनकर रोज बाजार जाता। लोग उसे प्रोफेसर बंदर बुलाते। वह सब्जियां खरीदता और बच्चों को पढ़ना सिखाता। एक दिन गांव में झूठ फैल गया। सब डर गए। प्रोफेसर बंदर ने सबको जमा किया और सच्चाई समझाई। उसकी समझदारी से गांव में फिर शांति आ गई। लोग उसकी इज्जत करने लगे और वह भी सबकी मदद करता रहा। लेकिन फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।